आज मैं आपको बताऊंगा ऐसे फैक्ट जो सुनने के बाद आपको भी बहुत ही अजीब लगेगा। नंबर 3, क्या आपको पता है कि महिलाओं ने अंडरवेयर का यूज कब से करना चालू किया था? आपको पता नहीं होगा पर मैं बताऊंगा, महिलाओं ने अंडरवेयर का यूज 9वीं शताब्दी से चालू किया गया था। नंबर 2, क्या आपको पता है भारत में सबसे पहले कौन से साबुन का इस्तेमाल किया गया था? वो भी नहाने के लिए आपको पता नहीं होगा, पर मैं बताता हूं, भारत में सबसे पहले नहाने का साबुन 1909 में आया था और वह अभी भी भारत में यूज किया जाता है, जिसका नाम है लक्स साबुन। नंबर 1, क्या आपको पता है दुनिया में सबसे पहले टूथब्रश कब इस्तेमाल किया गया था? आपको पता नहीं होगा, पर मैं बताऊंगा कि दुनिया में टूथब्रश का इस्तेमाल 1938 में चालू हुआ था।